अगर आप प्रतापगढ़ लाइव की वीडियोस को अपने YouTube के होम स्क्रीन पर देखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें एवं नए वीडियोस की जानकारी के लिए घंटे को ज़रूर दबाएं। सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि जब तुम सब्सक्राइब नहीं करते तब मुझे लगता है कोई बंदा मेरे से बिछड़ जाता है। क्या कभी अंबर से सूर्य बिछड़ता है, क्या कभी बिन बाती